हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। दिस इज़ मी जागृति और आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं आपके फ्लैमिंगो बुक का चैप्टर नंबर 6 के 25 मोस्ट इम्पॉर्टेंट MCQs। सो हमारा चैप्टर है पोएट्स एंड पैनकेक्स। इसका हम 25 मोस्ट इम्पॉर्टेंट MCQs करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपने क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। वेयर वॉज द जेमिनी स्टूडियोज लोकेटेड? जो जेमिनी स्टूडियो था वो कहाँ पे स्थित था? ठीक है, तो हमारे ऑप्शन हैं मद्रास, बॉम्बे, कोलकाता और दिल्ली। जेमिनी स्टूडियोज कहाँ था? इट वॉज इन साउथ इंडिया। ठीक है, हमारे बुक में दिया है साउथ इंडिया में लोकेटेड था, और साउथ इंडिया में भी किस स्पेसिफिक स्टेट में? इट वॉज इन मद्रास। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 2 पे। हु इज द ऑथर ऑफ पोएट्स एंड पैनकेक्स? पोएट्स एंड पैनकेक्स के ऑथर कौन है? हमारे ऑप्शन है अशोका मित्रम, R.K. नारायण, पाब्लो नेरुदा और कमला दास। सो द ऑथर ऑफ पोएट्स एंड पैनकेक्स है अशोका मित्रम। ठीक है, और पाब्लो नेरुदा और कमला दास किस स्पेसिफिक पोएम्स के ऑथर हैं, आप ये हमें कमेंट सेक्शन में बताइए। ठीक है, सो डू लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन। आगे हम बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 3 पे। व्हाट वाज पैनकेक एट जेमिनी स्टूडियोज? जो जेमिनी स्टूडियोज में पैनकेक सुन रहे हैं वो था क्या? किस चीज़ का नाम था? एक फिल्म का नाम था, एक मेकअप ब्रांड का नाम था, एक स्टूडियो सेक्शन था, या फिर एक हेयर प्रोडक्ट था? सो पैनकेक वॉज द नेम ऑफ अ मेकअप ब्रांड। किसका नाम था? इट वॉज द नेम ऑफ अ मेकअप ब्रांड। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 4 पे। क्वेश्चन नंबर 4 है हमारा, विच डिपार्टमेंट डिड द ऑथर वर्क इन एट द स्टूडियो? ठीक है, जो कौन सा डिपार्टमेंट था जहाँ पे हमारे ऑथर वर्क किया करते थे? ठीक है, कई सारे डिपार्टमेंट्स थे, जैसे एक बड़ा सा स्टूडियो हो गया है। ठीक है, इसमें कई सारे डिपार्टमेंट की ये डिपार्टमेंट है, ये डिपार्टमेंट है, ऐसे कई सारे कैटेगराइज थे। तो वैसे ही जो हमारे ऑथर हैं, कौन है ऑथर? अशोका मित्रन। वो किस डिपार्टमेंट में काम करते थे? हमारे ऑप्शंस हैं सिनेमाटोग्राफी, एडिटिंग रूम, स्टोरी डिपार्टमेंट और अकाउंटिंग ऑफिस। तो ऑथर किसमें काम क्या करते थे? ही वर्कड इन स्टोरी डिपार्टमेंट। ठीक है, अभी हम आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 5 पे। हु हेडेड द मेकअप डिपार्टमेंट इन जेमिनी स्टूडियोज? जो मेकअप डिपार्टमेंट था उसमें जेमिनी स्टूडियोज में, उसको हेड कौन थे? उनके हेड कौन थे? So, हमारे ऑप्शन है द ऑफिस बॉय, द लीगल एडवाइजर, अ बंगाली मैन, या फिर अ महाराष्ट्रियन। सो कौन हेड करता था? अ बंगाली मैन। लेकिन उनको सक्सीड किसने किया था? इट वॉज सक्सीडेड बाय अ महाराष्ट्रियन। ठीक है, अगर सक्सीडेड पूछा जाएगा SUCCEDED, सक्सीडेड बाय, तो वो कौन होंगे? एक महाराष्ट्रियन ने सक्सीड किया था। ठीक है, लेकिन अगर मेकअप डिपार्टमेंट के हेड पूछा जाए तो वो जनरली थे एक बंगाली मैन, एंड ही वॉज सक्सीडेड बाय महाराष्ट्रियन। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 6 पे। क्वेश्चन नंबर 6 है हमारा, वाई डिड द मेकअप आर्टिस्ट हैव टू वर्क अंडर वेरी ब्राइट एंड हॉट लाइट्स? जो मेकअप आर्टिस्ट थे उन्हें बहुत ही ब्राइट और हॉट लाइट्स के आगे क्यों काम करना पड़ता था? ठीक है, सो टू ड्राई द मेकअप क्विकली, टू मैच द कैमरा क्वालिटी, बिकॉज फिल्म लाइटनिंग वॉज वेरी हार्श, या फिर टू मेक एक्टर्स लुक फेयर। तो क्यों करना पड़ता था? मतलब अंडर वेरी हॉट एंड ब्राइट लाइट्स, ये जो जहाँ मेकअप होता था, ठीक है, ये मेकअप का मिरर है, तो यहाँ के चारों तरफ बहुत ही हॉट एंड ब्राइट लाइट्स लगे हुए थे। ठीक है, इससे चारों तरफ, जिससे क्या होता था, जो भी पर्सन फ्रंट में बैठा हुआ रहता था उसको काफ़ी सहन करना पड़ता था। ठीक है, इट वॉज वेरी हार्श ऑन द फेस। तो क्यों करना पड़ता था? सो इट वॉज बिकॉज फिल्म लाइटनिंग वॉज वेरी हार्श। फिल्म लाइटनिंग जब हार्श नहीं रहेगा, फिल्म लाइटनिंग बहुत ही हार्श रहता था, तो जब ये ब्राइट और हॉट लाइट्स पे और खूब सारा मेकअप करेंगे तभी उनके पोर्स जो है वो बिल्कुल बंद होंगे, एंड देन दे विल ओनली बी सुटेबल फॉर द फिल्म इंडस्ट्री। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 7 पे। क्वेश्चन नंबर 7 है हमारा, व्हाट वाज द मोस्ट कॉमन मेकअप स्टाइल इन द स्टूडियो? सबसे कॉमन स्टाइल मेकअप करने का स्टूडियो में क्या था? इट वॉज सब्टल एंड नेचुरल, यानी कि एकदम कोमल रखे, सॉफ्ट रखे, नेचुरल रखे। हैवी एंड थिक लेयर्स, बहुत सारा थिक लेयर लगा दे। ग्लिटर बेस्ड लुक, या फिर मॉडर्न एयर ब्रश स्टाइल। सो इट वॉज हैवी एंड थिक लेयर्स। ठीक है, अगर कोई व्यक्ति है तो उसके फेस पे पूरा है एकदम हैवी और थिक लेयर से मेकअप पूरा लगा देंगे। ठीक है, दैट वॉज हैवी एंड थिक लेयर्स वाज द कॉमन मेकअप स्टाइल इन द स्टूडियो। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 8 पे। वाई वॉज द लीगल एडवाइजर डिसलाइक्ड बाई मेनी एट द स्टूडियो? जो लीगल एडवाइजर था वो लोगों के द्वारा पसंद क्यों नहीं किया जाता? कई सारे लोग उसे पसंद क्यों नहीं करते थे? तो हमारे ऑप्शन है, ही स्कॉल्डेड एवरीवन, वो सबको डांटता रहता था। ही कॉज द करियर ऑफ अ टैलेंटेड एक्ट्रेस टू बी ruined, ही डिड नॉट हेल्प एनीवन, या फिर ही वाज rude इन मीटिंग्स। सो द ऑप्शन बी इज द करेक्ट वन, ही कॉज्ड द करियर ऑफ अ टैलेंटेड एक्ट्रेस टू बी ruined। एक एक्ट्रेस थी जिनको सेट पे काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ गया था, जिससे वो काफ़ी सारी चीज़ें बोल दे रही थी, तो वो जो लीगल एडवाइजर था उसको
उन सारी बातों को क्या किया, उसने धीरे से रिकॉर्ड कर लिया, और जब एक्ट्रेस शांत हुई तो उसने उस रिकॉर्डिंग को सुना दिया, जिससे एक्ट्रेस काफ़ी डर गई और उनका पूरा जो उनका करियर था वो समाप्त हो गया। ठीक है, सो इट वॉज बिकॉज ऑफ दिस कि सारे लोग उनको डिसलाइक करते थे। आगे बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 9 पे। हु वॉज द पोएट इन्वाइटेड बाई जेमिनी स्टूडियोज? कौन पोएट थे जो जेमिनी स्टूडियोज के द्वारा इन्वाइट किया गया था? तो पैब्लो नेरूदा, स्टीफन स्पेंडर, रॉबर्ट फ्रॉस्ट या फिर W.E. येट्स। तो कौन किए गए थे? स्टीफन स्पेंडर वॉज द पोएट वॉज इन्वाइटेड बाय जेमिनी स्टूडियोज। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 10 पे। क्वेश्चन 10 है हमारा, व्हाट प्रॉब्लम्स ऑकर्ड ड्यूरिंग स्टीफन स्पेंडर्स स्पीच एट द स्टूडियो? क्या कठिनाई आई थी जब स्टीफन स्पेंडर स्पीच दे रहे थे स्टूडियो में? ऑडियंस कुड नॉट अंडरस्टैंड हिम, माइक्रोफोन फेल्ड, लाइट वेंट ऑफ या फिर स्पीकर डिड नॉट अराइव। तो क्या हुआ था? द ऑप्शन ए इज करेक्ट, ऑडियंस कुड नॉट अंडरस्टैंड हिम। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि जो स्टीफन स्पेंडर थे ना, उनके टोटल स्पीच थी इंग्लिश में। ठीक है, टोटल इंग्लिश स्पीच थी इंग्लिश में, जिससे क्या हुआ, लोग समझ ही नहीं पाए कि ये कहना क्या चाह रहे हैं। लेकिन बीच बीच में कुछ डेमोक्रेसी, कम्युनिज्म, ऐसे ही कुछ वर्ड्स आते थे, जिससे थोड़े थोड़े लोग पकड़े, लेकिन कुछ ज़्यादा उनको पता नहीं चला। सो इट वॉज टोटल अ मिस्ट्री क्यों स्टीफन स्पेंडर एक इंग्लिश पोएट जेमिनी स्टूडियोज में करने के आए थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 11 में। विच आइडियोलॉजी डिड मैनी पीपल एट जेमिनी स्टूडियोज अपोज? कौन सी आइडियोलॉजी थी जिसको जेमिनी स्टूडियोज के लोग अपोज करते थे? कैपिटलिज्म, कम्युनिज्म, सोशलिज्म और डेमोक्रेसी। कौन सी आइडियोलॉजी थी? इट वॉज कम्युनिज्म। और लोग किसको बिलीव करते थे? गांधीयन पॉलिसीज पे बिलीव करते थे। ठीक है, सारे लोग गांधीयन बिलीव्स पे गांधीयन पॉलिसी से बिलीव करते थे और कम्युनिज्म को अपोज करते थे। उनको ऐसा लगता था कि कम्युनिज्म एक ऐसा बच्चा है जिसके कोई पेरेंट्स नहीं है एंड ही बिहेव वेरी रूड एंड हार्श टू एवरीवन। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 12 पे। क्वेश्चन नंबर 12 है, हु वाज द बॉस ऑफ जेमिनी स्टूडियोज? जेमिनी स्टूडियोज में का बॉस कौन था? ठीक है, हमारे ऑप्शन है मिस्टर SS वाशन, मिस्टर मैंडेज, द लीगल एडवाइजर या फिर द लॉयर। तो कौन बॉस था? इट वॉज मिस्टर SS वाशन, जो कि क्या थे? बॉस थे जेमिनी स्टूडियोज के। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 13 पे। द ऑथर गॉट टू नो मोर अबाउट स्टीफन स्पेंडर लेटर बाय रीडिंग। जो ऑथर थे हमारे अशोका मित्रम, वो स्टीफन स्पेंडर के बारे में अधिक कैसे जाने? किस चीज़ को उन्होंने रीड किया? एक न्यूज़पेपर को, एक पोएम एंथोलॉजी को, और द बुक द गॉड दैट फेल्ड, या फिर एक बुक थी जिसका नाम था द गॉड दैट फेल्ड, या फिर एक मैगजीन को। सो इट इज़ एन इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 13 इज एन इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन। और ये द ऑथर किसने किस बुक को पढ़े थे? he read the book द गॉड दैट फेल्ड, जो कि स्टीफन स्पेंडर और कई सारे राइटर्स ने मिलकर लिखा था, जिससे स्टीफन स्पेंडर के बारे में ऑथर को कुछ ज़्यादा नॉलेज प्राप्त होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम अपने क्वेश्चन नंबर 14 पे। द गॉड दैट फेल्ड वॉज अ बुक अबाउट। गॉड दैट फेल्ड जो थी वो बुक किस पे थी? बिजनेस पे थी, कम्युनिज्म पे थी, इंडियन सिनेमा पे थी या फिर एक्टिंग स्किल्स पे थी? सो इट वॉज ऑन द कम्युनिज्म। ठीक है, ये किसके बारे में थी? कम्युनिज्म के बारे में थी। राइटर ने अपने एक्सपीरियंसेस को कम्युनिज्म के बारे में बताया है। ठीक है, जो भी उनके एक्सपीरियंस हुए कम्युनिज्म को अडॉप्ट करते समय, वो क्या क्या थे, क्या क्या वो फेल हुआ, वो सक्सेस हुआ, उन सारी चीज़ों के बारे में है कम्युनिज्म। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 15 पे। व्हाट डिड द स्टूडियो मेनली प्रोड्यूस इन दोज डेज? जो स्टूडियो था वो मेनली क्या प्रोड्यूस करता था उन समय में? डॉक्यूमेंट्रीज प्रोड्यूस करता था, एक्शन फिल्म्स करता था, फिल्म्स विद थीम्स ऑफ नेशनल यूनिटी या फिर हॉरर फिल्म्स? तो क्या करता था? इट प्रोड्यूस द फिल्म्स विद थीम्स ऑफ नेशनल यूनिटी, क्योंकि देखो उनके जो स्टूडियोज थे ना, वहाँ पे कई सारे स्टेट से लोग आए थे, सब महाराष्ट्रियन, आंध्र प्रदेश से, कई सारे अलग अलग, गुजरात, सब मतलब सारे कई सारे स्टेट्स आकर जेमिनी स्टूडियोज में मिल गए थे। ठीक, तो लोग क्या किस चीज़ को प्रोड्यूस करते थे वो लोग उस दिनों? फिल्म्स विद थीम्स ऑफ नेशनल यूनिटी, राष्ट्रीय एकता के बारे में जिनका थीम रहता था, उन्हीं के बारे में वो लोग अधिकतर फिल्म्स प्रोड्यूस करते थे। आगे हमारा क्वेश्चन नंबर 16। द ऑफिस बॉय ब्लेम्ड हिज फेलियर ऑन। जो ऑफिस बॉय था अपना फेलियर, अपना जो लूज अपनी लाइफ में फेल हुआ था, ठीक है, मतलब उसको जो प्राप्त करना था वो प्राप्त नहीं कर पाया था, तो उस सारी चीज़ों को ब्लेम किस पे डालता था? अपनी फैमिली पे, मेकअप डिपार्टमेंट पे, राइटर्स डिपार्टमेंट पे या फिर स्टूडियो बॉस पे? तो किस पे करता था? इट वॉज ही ब्लेम्ड ऑन राइटर्स डिपार्टमेंट। ठीक है, और राइटर्स डिपार्टमेंट स्टोरी डिपार्टमेंट्स में थे, और इनमें से भी किस में स्पेसिफिक वो करता था? सुबु को, कोटामंगलम सुबु वॉज द मेन ब्लेम ऑफ ऑफिस बॉय। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 17 पे। क्वेश्चन नंबर 17 है हमारा, व्हाट वाज द ऑथर्स मेन वर्क इन द स्टूडियो? ऑथर का मेन काम क्या था स्टूडियो में? राइटिंग फिल्म स्क्रिप्ट्स, कटिंग सीन्स या फिर फाइलिंग एंड कलेक्टिंग इंफॉर्मेशन स्क्रैप्स, डायरेक्टिंग
एक्टर्स तो क्या होते थे, न्यूज़पेपर्स वगैरह में या फिर किसी मैगजीन्स वगैरह में फोटो निकलते थे, उनको क्या करते थे, ये कलेक्ट करते थे और उनको फाइल लगाते थे। इट वॉज फाइलिंग एंड कलेक्टिंग इन्फॉर्मेशन स्क्रैप्स। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 18 पे। क्वेश्चन नंबर 18 है हमारा, वाई वॉज मेकअप अप्लाइड सो हैविली ऑन एक्टर्स। जो मेकअप था, जैसे हमने पढ़ा ना कि कैसे क्या कॉमन वे था मेकअप को अप्लाई करने का। सो इट वॉज थिक, जो थिक बिल्कुल, वेट, बिल्कुल जो लेयर्स थे वो कैसे होते थे, एकदम थिक होते थे, है ना, थिक एंड हार्ड। तो थिक एंड हार्ड क्यों अप्लाई किए जाते थे, बिकॉज एक्टर्स डिमांडेड इट। एक्टर्स जो अभिनेता थे या फिर अभिनेत्री थे, वो लोग क्या करते थे, डिमांड ऐसा करते थे। या फिर स्टूडियो लाइट्स वर वेरी स्ट्रॉन्ग, या फिर इट वॉज अ ट्रेडिशन, और इट इम्प्रेस्ड प्रोड्यूसर्स। सो ऐसा क्या रीजन था बिहाइंड द हैवली, बिहाइंड अप्लाइंग द मेकअप सो हैवली ऑन एक्टर्स, इट वॉज स्टूडियो लाइट्स वर वेरी स्ट्रॉन्ग। जो स्टूडियो की लाइट्स थी वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग थी। ठीक है, तो जब तक मेकअप को खूब सारा ढेर सारा नहीं लगाएंगे ना, उसको पावर करेंगे, तो क्या हो जाएगा, जो आपके पोर्स हैं, जो भी सारे सारे पिंपल वगैरह हैं, सारे हाईलाइट होंगे। ठीक है, सो इन ऑर्डर टू क्लोज द पोर्स, क्लोज ऑल द पोर्स ऑन योर फेस, इट नीडेड टू बी अप्लाइड सो मेकअप सो हैविली। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 19 पे। हु इन्वाइटेड स्टीफन स्पेंडर टू द स्टूडियो। स्टीफन स्पेंडर को स्टूडियो में किसने इन्वाइट किया था, एक फिल्म एक्टर ने, एक ड्रामा ग्रुप ने, द ब्रिटिश काउंसिल ने, या फिर एक पॉलिटिकल लीडर ने। तो किसने इनवाइट किया था, ही वॉज इन्वाइटेड बाई अ ब्रिटिश काउंसिल। आगे बढ़ते हैं हम अपने क्वेश्चन नंबर 20 पे। व्हाट डज दैट लेसन मेनली हाईलाइट। जो आपका लेसन है ये, वो मेनली क्या हाईलाइट करता है, स्ट्रगल्स इन पॉलिटिक्स, लाइफ बिहाइंड फिल्म प्रोडक्शन, एक्टिंग स्किल्स, या फिर टेक्नोलॉजिकल इन्वेंशन। तो ये क्या हाईलाइट करता है, इट हाईलाइट्स द लाइफ बिहाइंड फिल्म प्रोडक्शन। फिल्म प्रोडक्शन हो रहा है, उसके अलावा एक्टर्स, राइटर्स, कई सारे लोग होते हैं डिपार्टमेंट, और उन लोगों की भी एक लाइफ होती है बिसाइड्स द फिल्म प्रोडक्शन। ठीक है, तो उन्हीं के बारे में ये हाईलाइट किया गया इस लेसन में। ठीक है, आगे I think there is no questions. So there are only 20 questions over here. I hope this video is very helpful for all of you. Thank you so much for watching this video. Please like, share and subscribe for more. Thank you.